नमस्कार दोस्तों, मैकेनिकल लॉजिक में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये अपने 50 टन की प्रेस है हमारी और इसके अंदर भी एक वही प्रॉब्लम आ रही थी जिसका बार बार मैसेज आ रहा था कि कई बार क्या होता है कि चाबी टक टक की आवाज़ करती है। तो प्रेस में टक टक की आवाज़ क्यों आती रहती है? तो कई कारण होते हैं, उनमें से ये एक कारण ये भी है जो मैं आपको आज दिखाना चाहता हूँ। यहाँ हमने इसके ऊपर से व्हील उतार लिया है शाफ्ट के ऊपर से, और इसके अंदर अभी चाबी लगी हुई है और ये वाली चाबी है। और दिक्कत क्या आ रही है, एक तो जो शाफ्ट है इसके ऊपर जो बुश चल रहा था हमारा, तो वो शाफ्ट भी घिस गई है और बुश भी। और ये चाबी हमारी नीचे को आपको दिखाई दे रही होगी। तो एक साइड से जब ये यहाँ से बुश लूज हो जाएगा तो ये चाबी नीचे आनी स्टार्ट हो जाएगी, और जैसे जैसे ये लूज होता जाएगा और चाबी और नीचे आएगी तो ये बार बार जब व्हील के अंदर जो बुश लगा उसके अंदर वी कटी होती है उसके अंदर से गुजरेगी तो बार बार टक टक की आवाज़ है जो वो करेगी। और ये प्रेस के अंदर भी वही आवाज़ आ रही थी। और इसके अंदर आप अगर ध्यान से देखेंगे तो जो ऊपर शाफ्ट है, शाफ्ट का साइज आपको दिखाई दे रहा होगा कि एक साइड से कम है और एक साइड से ज़्यादा है, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा बगैर तेल के अगर चल जाए प्रेशर तब भी ये बुश घिस जाते हैं यहाँ से। और यहाँ से देखें आप, शाफ्ट यहाँ से बिल्कुल घिस चुकी है और एक कोने से आपको काफ़ी साइज इसका बड़ा दिखाई दे रहा होगा। और अगर इसको चाबी को इधर से मैं दबाऊंगा, वहाँ हमारा जो बुश है जो उसके अंदर ये देखिए ऐसे लूज हो गई है। तो ऐसे लूज होने के कारण जब भी वो वी इसके नीचे से गुजरेगी तो ये चाबी नीचे को आएगी और ये बार बार ये इसके अंदर ऐसे टकराने से टक टक की आवाज़ है जो वो लगातार आती रहेगी। ये जिसके अंदर ये स्प्रिंग लगा हुआ है और चाबी अभी रुकी हुई है, ये वाला बुश है, तो इसके अंदर घिस गया है। तो अभी मैं आपको ये बाहर का गरारी दिखा रहा हूँ, और गरारी के अंदर ये वी कटी हुई है, ये बुश लगा हुआ है अंदर, और ये बुश निकल जाता है और नया डल जाता है। यहाँ पे इसको चाबी से लॉक कर दिया जाता है ताकि ये बुश कहीं स्लिप ना करे। और अंदर से अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे जो वी कटी हुई है वहाँ पे जो उसका साइज है वो काफ़ी घिस गया है। ये देखिए, आपको उसके अंदर थोड़ा खड्डा सा पड़ा हुआ दिखाई दे रहा होगा, जैसे वी बनी हो उसके साथ ही एक रेडियस सा बना हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये रेडियस के अंदर आने के कारण तो वहाँ पे चाबी की आवाज़ जो टक टक की आवाज़ है, एक तो ये भी आएगी क्योंकि ये बुश जब चलता रहा तो खाली घिस गया, तो साइज लूज होने के कारण नीचे ज़्यादा गैप बन जाता है, तो उसकी वजह से भी ये यहाँ दिक्कत करेगा। तो ये जो हमारी की है ये टक टक की आवाज़ है जो करेगी। अभी एक तो ये जिसके अंदर स्प्रिंग लगा होता है चाबी के, यहाँ ये बुश, एक तो हमें ये रिपेयर करना पड़ेगा यहाँ से, ये वाला बुश। और इसके ऊपर भी एक चाबी लगी होती है, कई बार वो चाबी अगर भी लूज हो जाए तो उसकी वजह से भी ऐसी दिक्कत आनी शुरू हो जाती है कि वो जब भी अपनी जगह से हिलेगा तब हमारी ये चाबी है तो इस तरह से ये मूवमेंट करेगी, क्योंकि हर बार वो चाबी को दबा लेगा जब उसकी जो की कटी होगी अंदर वाली। तो ये प्रॉब्लम इस प्रेस में भी हमें आई। तो इसके लिए जो बाहर से इसके अंदर कैप लगती है, तो ये आपको घिसी हुई दिख रही होगी चाबी। तो कई बार क्या होता है कि जो बाहर की कैप होती है इस तरह से लगी होती है और जो चाबी को गाइड ही नहीं करती। जब ये चल रही है तो देखिए वो बाहर का जो बाशल टाइप ढक्कन है तो वो फ्री है, मतलब वो जो चाबी है उसको गाइड ही नहीं कर रहा। तो इस तरह से होना चाहिए। इसके अंदर एक कैविटी बनी हुई जिससे अपने की को ऊपर उठा के रखें ताकि वो चाबी हमारी नीचे ना आए। अगर दूसरी जो मैंने प्रेस दिखाया उस तरह से लगी होगी तो भी ये प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि चाबी पे एक साइड ज़्यादा लोड पड़ेगा। तो ये बातों का थोड़ा ध्यान रखें आप। तो टक टक की जो आपकी आवाज़ है ये रुक जाएगी। आपको जो बुश है स्प्रिंग वाला, तो इसके अंदर थोड़ी बहुत वेल्डिंग भर के तो रेडियस बनाना पड़ेगा। तो वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों, लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।